पास आज वीवो का Y20 आया है, जो मीडिया टेक आईसी है, जिसमें FRP लगा हुआ है। नज़दीक से दिखाने का कोशिश करते हैं। जिस पे FRP लगा हुआ है आप देख सकते हैं, FRP लगा हुआ है। ये वीवो का Y20 है। इसको आज हम एंड्रॉयड मल्टी टूल से काम करते हैं, जो मीडिया टेक आईसी है। तो चलते हैं हम टूल की तरफ और मॉडल सेलेक्ट करते हैं। पहले वीवो का टैब सेलेक्ट करते हैं। इसमें यूनिवर्सल MTK विदाउट आउट पे जाते हैं और फैक्ट्री रीसेट एंड FRP पे टिक लगाते हैं। तो ये हमारा ओके करते हैं। ये वीवो का फ़ोन है, थोड़ा सा लाइट का दिक्कत हो रहा है। ये हम केबल लगाते हैं। ये केबल लगाते हैं और कोई भी की प्रेस नहीं करते हैं, डायरेक्ट मोबाइल को ऑफ करते हैं। किसी तरह का कोई की प्रेस नहीं करना है। आप देख सकते हैं मोबाइल ऑफ हो चुका है और डिवाइस हमारा बूट हो गया। एंड्रॉयड वर्जन 12 मेरा डिवाइस ऑन हो रहा है। आगे देखते हैं, वीडियो पे बने रहें। FRP हटा या नहीं हटा। तो ये देख सकते हैं मोबाइल फाइनली ऑन हो चुका है। और इसमें प्रोसेस पे जाते हैं। नेक्स्ट, एग्री, नेक्स्ट, सेट ऑफलाइन, कंटिन्यू, नेक्स्ट, एक्सेप्ट, स्किप पे, ये हमारा फाइनल FRP हट चुका है। अगर किन्हीं दुकानदार भाइयों को ऑनलाइन काम करवाना हो तो डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर दिया रहता है, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।